एक बार की बात है। एक चालाक बिल्ली और एक छोटा समझदार चूहा जंगल में रहते थे। बिल्ली हमेशा चूहों को पकड़ने की सोचती थी, लेकिन वह चूहा बहुत तेज था। एक दिन बिल्ली ने चूहे को पकड़ने के लिए दूध का लालच दिया। चूहा समझ गया कि यह जाल है। उसने एक नकली चूहा बनाकर बिल्ली के पास भेजा। बिल्ली ने जैसे ही उसे पकड़ना चाहा, नकली चूहा फूट गया और उसके चेहरे पर रंग लग गया। बिल्ली शर्मिंदा हुई और चूहे से दोस्ती कर ली।